रात है। तो हम भैया के फोन किए थे। जब वो पापा बोले कि दवाई ले आओ, तो पहले भैया से पूछ लेते हैं तब दवाई लाएंगे। तो भैया बोले कि कोई बात नहीं, ऐसा नहीं होता है, दवाई ले आइए, आप प्रार्थना कीजिए। भैया से प्रार्थना करवाए और हम भी प्रार्थना करे, तीनों माँ बेटा, छोटा बेटा स्तुति किए, मैं सब दोनों माँ बेटा प्रार्थना किए, तब मेरा बहुत आसान उस रात में हो गया खांसी। आमीन। बिना दवाई तो बाद में कल ला के ले आए, लेकिन रात में पूरा शांति हो गया। आमीन। पूरा खांसी क्लियर कर दिया प्रभु को। ताली बजाइए जोर।